सांस लेने में तकलीफ हो जाती है, सही से सांस ली भी नहीं जाती, बहुत ज़्यादा कफ या बलगम आपकी छाती में जम जाता है, आपको पीड़ा होती है, परेशानी होती है सोने में और दिनचर्या को फॉलो करने में आपको दिक्कत होती है। चित्रक का चूर्ण शहद के साथ सेवन करें, सुबह शाम सेवन करें, नियमित सेवन करें, खट्टी चीज़ें बिल्कुल ना खाएं। देखिए यह एक अच्छी आयुर्वेदिक औषधि है, आप इसे अपनाएं, अपनी दिनचर्या को नियमित बनाएं। साथ ही आप कभी कभी सौंठ का सेवन कर सकते हैं, श्वास की समस्या, बलगम की समस्या दूर होने लगेगी, आपको अच्छा लगेगा। आप इसे करके देखें, श्वास में की गति में आराम आ जाएगा। आयुर्वेद अपनाएं।